जय हिंद दोस्तों, अगर आपको भी अपनी टाइपिंग स्पीड इस टाइप से बढ़ानी है तो मैंने आपके लिए लेसन बनाना स्टार्ट कर दिया है। मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके वहाँ टाइपिंग स्पीड लेसन को देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो अपना प्यार ज़रूर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके एंड शेयर करके। धन्यवाद दोस्तों।